हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए आयुर्वेदिक काढ़े की रेसिपी लेके आई हूँ जो कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगी और आपको सर्दी जुकाम से भी बचाएगी। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी आगे शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। एक व्यक्ति का काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, 4 लौंग, एक बड़ी इलायची, 1 टीस्पून अजवाइन, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, आधा नींबू, 6 से 7 तुलसी के पत्ते, हाफ टी स्पून चाय पत्ती, 1 टेबलस्पून चीनी, 4 काली मिर्च ली है मैंने। अदरक, इलायची, लौंग, दालचीनी और काली मिर्च को हमें क्रश करके डालना है। मैंने इन्हें क्रश कर लिया है। अब हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। अब हम इसमें 1 गिलास पानी डालेंगे। अब हम इसके उबलने तक का इंतजार करेंगे। पानी हमारा उबल गया है। अब हम इसमें अपने मसाले डाल देंगे। और उसके साथ ही मैं अजवाइन भी डाल दूंगी इसमें, तुलसी के पत्ते, चाय पत्ती, चीनी। अब हम इन्हें तब तक पकाएंगे जब तक हमारा पानी आधा ना हो जाए। हमें काढ़े को 6 से 7 मिनट तक कम आंच पे अच्छे से पकाना है। काढ़ा हमारा बनके तैयार हो गया है। जितना पानी हमने इसमें डाला था अब आधा ही पानी बचा है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसमें आधा नींबू निचोड़ देंगे और इसे छान लेंगे। फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा बनके रेडी है। आप इसे गर्म ही पिए। फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। बाय।